हेलो गाइस, आप लोग देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे बच्चे हैं। ये देखिए कितने प्यारे बच्चे हैं। ये मेरे घर में हैं, मेरी छत में। इनकी मम्मी आती है खाने को लेकर, बट अभी मैं भी इनके लिए कुछ लाऊंगी, इनको खिलाऊंगी, क्योंकि देखो ये इनको कितनी भूख लगी हुई है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए ये किस चिड़िया के बच्चे हैं। मुझे बहुत प्यारे लग रहे हैं। आप लोग देखिए कितने कितने क्यूट हैं ये देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं। ये देखिए छोटा सा मुंह है इनका, कितने प्यारे लग रहे हैं। तो आप लोग फटाफट कमेंट कीजिए किस चिड़िया के बच्चे हैं प्लीज़।